बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक हैरान कुन ऐजाद के बारे में बताऊंगा। आपने अक्सर सुना है कि कपड़े धोने वाली मशीन, बर्तन धोने वाली मशीन आपने सुनी होगी, देखी होगी। लेकिन आज हैरान कुन ऐजाद के बारे में, जिसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये कोई बर्तन कपड़े धोने वाली मशीन नहीं है, बल्कि ये इंसान धोने वाली मशीन है। जी हाँ, साइंस ने इस कदर तरक्की कर ली है कि जापान की एक कंपनी ने दावा किया है कि उन्होंने एक ऐसी मशीन तैयार की है जो 15 मिनट में एक इंसान की सफाई करेगी। जो लोग नहाने से भागते हैं, उनके लिए एक ऐसा साइंस का तोहफा है कि अगर वो 15 मिनट मशीन के अंदर बैठें तो वो ऑटोमेटिकली उनकी सफाई भी करेगी, उनका मसाज भी करेगी और उनकी ज़हनी फ्रेशमेंट का एहतमाम भी उस मशीन के अंदर मौजूद है। वो आपके ज़हन को भी फ्रेश कर देगी। तो ये कोई नया दावा नहीं, इससे कबल 1970 में सानियो इलेक्ट्रिक कंपनी ने एक मशीन बनाई थी, जिसके अंदर इंसानी जिस्म पर स्प्रे करके बबल्स के ज़रिए जो है इंसानी जिस्म से मैल कुचैल दूर की जाती थी। लेकिन वो इस कदर कामयाब नहीं हुई और मार्केट में नहीं आ सकी। जो कंपनी अब पैनासोनिक के नाम से जानी जाती है, 1970 में इन्होंने बनाई थी। जो इंसान नहाने से डरते हैं, उनके लिए एक ऐसी इजाद है कि वो इसके ज़रिए अपने जिस्म की सफाई कर सकते हैं। अक्सर लोग सर्दियों में इसलिए नहीं नहाते कि ठंड लगेगी, गर्मियों में इसलिए कि पानी गर्म होगा। तो इस मशीन के अंदर ऐसे फंक्शन बनाए गए हैं कि ये आपके जिस्म के मुताबिक टेम्परेचर एडजस्ट करके आपके जिस्म की सफाई करती है, ताकि आप उसको अच्छा महसूस करते हैं। आपको जिस्म की सफाई भी मिलती है, ज़हनी फ्रेशमेंट भी मिलती है और उसके साथ साथ इस मशीन के अंदर वाटर प्रूफ एलसीडी भी लगाई गई है, ताकि उस दौरान आप वीडियो या इंटरटेनमेंट भी उसके अंदर देख सकें। ये जो मशीन इंसान की धुलाई करने वाली मशीन बनाई गई है, इस मशीन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई टेक्नोलॉजी को यूज़ किया गया है। इसमें क्या होता है कि ऐसे सेंसर हैं जो हर काम को सेंस करके एआई की मदद से सरंजाम देते हैं। अब पानी कैसे इंसानी जिस्म को साफ़ करता है? ऐसे डायरेक्ट, जैसे आप गाड़ी धुलवाने जाते हैं मशीन में, तो गाड़ी एक तरफ से एंटर होती है, तो उसके ऊपर वो स्प्रे किया जाता है, उसके ऊपर वो शैम्पू अप्लाई होता है, फिर उसके ऊपर पानी स्प्रे होता है, देन वो एयर से ड्राई करके दूसरी तरफ से आपकी गाड़ी साफ़ हो जाती है। कपड़ों की मशीन में आप कपड़े डालते हैं, उसके साथ सर्फ पाउडर वगैरह डाल के उसको कुछ देर के लिए घुमाते हैं, फिर निकाल के कपड़े उनको पानी से धो के आप खुश्क करने वाली मशीन में खुश्क कर लेते हैं। इसी तरह बर्तन धोने वाली मशीन है, उसमें भी। लेकिन ये जो इंसान धोने वाली मशीन है, इसका तरीक़ाकार थोड़ा-सा उससे डिफरेंट है। वो कैसे? इसके अंदर जो स्प्रे किया जाता है, उस पानी के स्प्रे की नोज़ल से कुछ बबल्स बन जाते हैं। जैसे पानी के बबल्स आपने देखे होंगे, छोटे बच्चे वो बोतल में डिप करके, जब हम बचपन में पानी के बबल्स बनाते थे। लेकिन इस नोज़ल की वजह से सिर्फ पानी के ऐसे बबल्स बनते हैं जिनके अंदर एयर ट्रैप्ड हो जाती है। ये छोटे-छोटे जो पानी के बबल्स बनते हैं, ये जब इंसानी जिस्म के करीब जाके टकराते हैं तो ये फट जाते हैं। इनके फटने की वजह से एक ऐसी फ़ोर्स डेवलप होती है जो आपके जिस्म के ऊपर मौजूद मैल कुचैल को साफ़ करती है और आसानी के साथ जिस्म के हर हिस्से को सेंसर डिटेक्ट करते हैं, वहाँ तक वो बबल्स जाते हैं और इंसानी जिस्म की सफाई का एहतमाम करते हैं। इसके साथ एआई सेंसर आपके जिस्म के टेम्परेचर के हिसाब से आपको वही टेम्परेचर मशीन प्रोवाइड करती है जिसमें आप कंफर्टेबल फील करते हैं। जहाँ पर आप 15 मिनट मशीन में धुलने के बाद फ्रेश फील करते हैं। एआई सेंसर आपकी तमाम हरकत को, आपके टेम्परेचर को नोट करके आपको वो एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं कि आप उस एनवायरनमेंट में अपने आप को कंफर्टेबल फील करते हैं, आरामदेह माहौल में फील करते हैं। अगर आप अच्छी तरह नहाते हैं, अच्छी तरह अपने जिस्म को धोते हैं, सफाई का ख्याल रखते हैं, तो फिर उसके बाद आप एक सुकून महसूस करते हैं। इस मशीन के अंदर ऐसे एआई सेंसर हैं जो इन सारी चीज़ों को डिटेक्ट करते हैं और हर शख्स की
طبیعت کے لحاظ سے اس کے لیے کمفرٹیبل انوائرمنٹ جو ہے وہ پروڈیوس کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی دوست نہانے سے ڈرتا ہے تو یہ مشین عنقریب مارکیٹ میں آ جائے گی، پھر آپ اپنے دوست کو مشین کے اندر تھوڑی دیر 15 منٹ کے لیے بٹھا دیں تو وہ آٹومیٹیکلی اس کی پوری جسم کی صفائی کر دے گی۔ اب نہانے سے آپ نے ڈرنا نہیں ہے، اگر ڈرتے ہیں تو پھر یہ مشین آپ کا ڈر دور کر دے گی۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیوز۔